हेलो स्टूडेंट्स, वेरी गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आई होप यू ऑल आर फाइन विद ग्रेस ऑफ गॉड। नाउ एज यूजुअल वी विल स्टार्ट अवर सेशन विद गणेश श्लोक। सो ऑल ऑफ यू प्लीज जॉइन योर हैंड्स एंड क्लोज योर आईज। लेट अस रिसाइट गणेश श्लोक। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ओके स्टूडेंट, आई होप एवरीवन इज फाइन एंड हेल्दी एट योर होम। नाउ एज यू कैन सी ऑन स्क्रीन वी विल टेक टुडे इंग्लिश सेशन। ओके, डू यू लाइक अल्फाबेट्स? Yes, so shall we start? Are you ready students? Yes, so let us start. But as usual, we will start our session with revision. Correct student? Okay, so let us start the revision test. Okay student, now last time we have learned till O. Okay, so first of all, you will have to tell me in the capital letter, tell me this alphabet. Which alphabet is it, my dear students? Yes, this is capital K. Now find in this tray, which is a small K? Right, here is a small K. Correct answer. Thereafter, tell me I. Where is capital I? Have you find anywhere? Yes, it is here. That is beside H. Okay, it is I. So, tell me in this. Here it is. You are correct. Thereafter, tell me capital M. Where is M? First of all, have a look from there. Have you know? Yes, here it is capital M. Very nice students. Thereafter, tell me small m. Kahan pe hai students? Find karo. Yes, here it is capital small m. Okay, chalo ek aur puchu. Pakka? Chalo. To mujhe D batao. D for dog. Kahan pe hai? A, B, C and D. Very good student. D for dog. Here it is. A, B, C, D. Very nice students. Now we will start our writing work. Okay student. Last time we have learned till O. And I hope you all have completed your homework properly. Have you completed my dears? Yes, very good student. So take out your English book. We will start from P. Okay. Now let us start. See, first formation we will going to see. First standing line in two lines and thereafter we will make a reverse C. Okay dear student, P for parrot, P for papaya. Okay dear student, now we will start from red line. All are very good, right? सबको पता है ना? चलो, red line 2, second blue line, standing line, and thereafter we will make one line में हम एक reverse C form करेंगे. Okay, so P4 parrot. चलो, one more time, P4 parrot, P4 parrot. Every time you have to speak, crack. Okay, my dear student. P4 parrot. Okay, now we will learn small p. Okay, how is it? It is standing line and just like this. But aapko kahan se karna hai? We will not start from red line. Okay, my dear children. Now see, when we are writing small p, we will start from this line. That is first blue line to second red line, standing line. And thereafter, as usual, जैसे हम P करते थे ना, उसी तरीके से. Thereafter, यहाँ पे देख लेते हैं, P4 pigeon and P4 peacock. Okay? चलो, तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे? P4 pigeon.
राइट। डू यू लाइक पीकॉक? अपने बच्चों पीकॉक देखा है, कितना बहुत प्यारा होता है ना। उसके फेदर्स है, ये कैसे है? फेदर्स। फिर जब रेन आता है ना, तो वो रेनी सीजन में डांस करता है। ये सो लेट अस कंप्लीट दिस पी। ओके स्टूडेंट, सो ओनली आपको इसमें लाइन फॉर्मेशन का सिर्फ ध्यान रखना है। ओके, सो यू हैव टू कंप्लीट दिस पेज। देयर आफ्टर बिजी बी टाइम, राइट। पंपकिन को कलर करना है। नेक्स्ट, मैच द कैपिटल लेटर विद द स्मॉल वन, राइट। जो हमने अभी ही थोड़ा रिवीजन लिया था, तब हमने किया था ना बच्चों। ओके, तो फर्स्ट इट इज कैपिटल एम, दिस इज स्मॉल एम। नाउ दिस इज कैपिटल एन, नाउ स्मॉल एन कहाँ पे है स्टूडेंट्स? देखो तो, क्या ये एन है? ये है, यस, ये हमारा एन है। तो ऑलवेज आई प्रिफर एंड आई ऑलवेज सजेस्ट यू टू मेक अ लाइन विद द हेल्प ऑफ स्केल ओनली, राइट। एंड एज यूजुअल मैंने हाथ में कैमरा पकड़ा होता है, तो इट वुड नॉट बी पॉसिबल फॉर मी टू मेक अ स्ट्रेट लाइन, बट आई ट्राइड। ओके, सो प्लीज यूज द स्केल। देयर आफ्टर ओ, ओ, राइट। ओके स्टूडेंट्स, सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू कंप्लीट दिस एज आई हैव कंप्लीटेड। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री, कैपिटल लेटर पी एंड स्मॉल लेटर पी इन द गिवन स्पेस यू हैव टू राइट। नाउ आई सजेस्ट यू टू मेक अ लाइन लाइक दिस एंड देर आफ्टर यू राइट। सो इट विल बी वेरी इजी फॉर यू टू स्टूडेंट टू मेक अ डिफरेंस बिटवीन द कैपिटल पी एंड स्मॉल पी, बिकॉज ये हमारा लाइन फॉर्मेशन है, वो ही हमें बताएगा कि हमें किस तरीके से लिखना है। ओके, सो दिस इज जस्ट माई सजेशन, अदरवाइज यू कैन कंटिन्यू विद दिस ब्लैंक लाइन्स। ओके स्टूडेंट, चलो पी के बाद कौन सा अल्फाबेट आता है माई डियर स्टूडेंट्स? यस, इट इज क्यू, राइट। क्यू से क्या होता है? क्वीन भी होता है एंड क्विल भी होता है। ओके, चलो फॉर्मेशन देख लेते हैं। फर्स्ट ओ की तरह ही सर्कल करेंगे और देर आफ्टर एक कर्व करेंगे। ओके, चलो लेट अस स्टार्ट। चलो नाउ वी विल स्टार्ट फ्रॉम रेड लाइन। वेरी गुड स्टूडेंट, दो लाइन में हम क्या करेंगे? एक सर्कल करेंगे एंड देर आफ्टर हम यहां से इस तरीके से एक कर्व बनाएंगे। क्यू फोर क्वीन, क्यू फोर क्वीन, Q4 queen and Q4 queen. Okay students, thereafter small q देख लेते हैं। Okay, one more thing students, P and small q में मिस्टेक मत करना। P तो as usually है, Q का क्या करना है? उसका सिर्फ ये फेस है, वो हमें रिवर्स करना है। ओके, चलो फॉर्मेशन देख लें। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये कर्व बनाना है एंड देयर आफ्टर स्टैंडिंग लाइन एंड इस तरीके की स्लैंट लाइन। क्यू से क्यू होता है, क्यू यानी क्या? क्यू एंड क्यू, राइट। ये क्यू अल्फाबेट का है, ये क्यू प्रोनाउंसिएशन है इसकी स्पेलिंग। क्यू यानी लाइन में हम खड़े होते हैं ना, हम जब डी मार्ट जाते हैं या फिर शॉपिंग मॉल, रिलायंस मॉल, तो हमें बिल करने के लिए फिर क्या करना पड़ता है? लाइन में खड़ा रहना पड़ता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? क्यू। एंड दिस इज अ क्वेश्चन मार्क, वो भी कहां से स्टार्ट होता है? क्यू से। ओके, नाउ लेट अस स्टार्ट फ्रॉम ब्लू लाइन टू सेकेंड ब्लू लाइन। सी करेंगे स्टैंडिंग लाइन, देयर आफ्टर द स्लांट लाइन। ओके, क्यू फोर क्यू, Q. Now it's all again B time, right? You have to color this page. Thereafter circle the letters of the name of each picture. यानी आपको क्या करना है? Picture identification करना है. This is nest. Net है ना ये?
तो एन के ऊपर सर्कल, देन आफ्टर दिस इज पिजन, करेक्ट. तो पी के ऊपर सर्कल, देर आफ्टर दिस इज ऑक्टोपस. तो ओ के ऊपर सर्कल एंड देर आफ्टर दिस इज क्विल. तो क्यू के ऊपर सर्कल. ओके डियर स्टूडेंट, देर आफ्टर क्रॉस द वर्ड विच डज नॉट स्टार्ट फ्रॉम क्यू. ओके चलो, ये तो क्या है, पैरट है ना बच्चों, पी से स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे हम क्रॉस करेंगे. दिस इज क्विल्ट, क्विल्ट सही क्यू से स्टार्ट होता है, एंड क्विल तो वो भी क्यू से स्टार्ट होता है. मेक द करेक्ट राइट. देर आफ्टर चलो आर सीख लेते हैं राइट. आर फॉर रैबिट, आर फॉर रेड. ओके आर का फॉर्मेशन स्टैंडिंग लाइन, अगेन एक पी लिखेंगे और उसके बाद स्लांट लाइन, तो ये हो जाएगा हमारा आर राइट. चलो नाउ लेट अस स्टार्ट फ्रॉम रेड लाइन टू ब्लू लाइन, टू लाइन में स्टैंडिंग लाइन, फिर पी बनाएंगे और फिर वहां से स्लांट लाइन में लाइन बनाएंगे, देन इट इज आर फॉर रैबिट. देयर आफ्टर आर फॉर रैबिट, आर फॉर रैबिट, आर फॉर रैबिट. ओके माय डियर स्टूडेंट, देयर आफ्टर स्मॉल आर सीख लेते हैं, अगेन स्टैंडिंग लाइन एंड देयर आफ्टर एक ऐसा कर्व. R for rocket and R for rose. ओके तो आपने रॉकेट देखा है टीवी में, वेरी गुड, ऊपर जाता है ना स्पेस में. और रोज तो हम सबको बहुत फेवरेट फ्लावर है ना. ओके चलो तो वो है R. चलो वंस अगेन हम इसको क्या करेंगे, टू लाइन में नहीं लिखेंगे, मिडल लाइन में स्टैंडिंग लाइन और इस तरीके से कर्व, स्टैंडिंग लाइन कर्व, स्टैंडिंग लाइन और कर्व ले लेते हैं आर फॉर रॉकेट. ओके स्टूडेंट्स, देयर आफ्टर अगेन बिजी बी टाइम है राइट. चलो यहाँ पे आपको कलर भी करना है एंड राइट टू लेटर्स इन कैपिटल एंड दैट कम्स जस्ट बिफोर. यानी हम क्या करना है, हमें यहाँ पे हमें आर दिया है ना, तो उसके पहले के दो अल्फाबेट, यानी आर से पहले क्या आता है, पी और क्यू, पी क्यू आर. आर के बाद क्या आता है, एस और कैपिटल टी. ओके स्टूडेंट, सो यू हैव टू डू दिस. देयर आफ्टर सर्कल द फर्स्ट लेटर ऑफ द नेम ऑफ ईच पिक्चर. यानी आपको अगेन एक पिक्चर दिया है, यू हैव टू रिकॉग्नाइज एंड उसके इनिशियल लेटर पे आपको सर्कल करना है. दिस इज पी, पी से पैरट. नाउ टेल मी दिस पिक्चर, दिस इज क्वीन. ओके सो हम ये क्यू है, मैंने बताया था ना बच्चों, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है बट हमें कंफ्यूज नहीं होना है. क्यों? क्योंकि निधि मैम ने कंफ्यूजन रिमूव कर दिया. कैसे? क्योंकि ये पी है, कैपिटल पी स्मॉल पी तो सेम है, तो जिसका फेस रिवर्स है वो है क्यू. ओके चलो नेक्स्ट ये है रैबिट, है ना, तो हम किसके ऊपर सर्कल करेंगे, आर के ऊपर. ओके डियर स्टूडेंट्स चलो यहाँ तक रखते हैं, नेक्स्ट टाइम वी विल मीट. टिल तब तक गुड बाय, टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे ऑल ऑफ यू.